नमस्कार दोस्तों, आज अपन बात करेंगे कि घर बनाते वक्त कौन कौन सा एरिया रहते हैं प्लॉट के अंदर। ठीक है, तो अपन पढ़ेंगे कि व्हाट इज़ प्लॉट एरिया। ठीक है, बिल्टअप एरिया क्या है, सेटबैक एरिया क्या है, कारपेट एरिया क्या है। ठीक है, एंड सुपर बिल्टअप एरिया क्या है। ठीक है, इन एरिया के बारे में अपन पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आता है प्लॉट एरिया। ठीक है, द एरिया विच इज सराउंडेड बाय अ बाउंड्री लाइन यानी कि फेंसिंग इज कॉल्ड एज प्लॉट एरिया। यानी कि अपन घर बनाते हैं तो अपना एरिया रहता है, जो जितना भी एरिया रहेगा अपने प्लॉट का, बाउंड्री लाइन अपन फेंसिंग वॉल करते हैं, ये वाला अपनी बाउंड्री लाइन हो गई। ठीक है, ये हो गया प्लॉट एरिया, अपने प्लॉट का एरिया है। ठीक है, दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों बिल्टअप एरिया। ठीक है, तो डेफिनेशन पढ़ते हैं कि द टोटल बिल्डिंग एरिया इन प्लॉट एरिया इज रिफर एज बिल्टअप एरिया। ठीक है, यानी कि जो बिल्डिंग एरिया रहेगी, जहाँ जहाँ पे बिल्डिंग बनेगी, ठीक है, ये वाला एरिया, इसको अपन बोलते हैं बिल्टअप एरिया। ठीक, ये एरिया अपना, ये जहाँ जहाँ पे मकान बना, जिस जिस जगह पे मकान बना, अब मकान के साइड में ये जगह छुटी हुई है, ठीक है, तो ये बिल्टअप एरिया में नहीं आएगी। बिल्टअप एरिया में आएगी कि जहाँ जहाँ पे मकान अपना बना, ये अपना बिल्टअप एरिया हो गया। ठीक है, अब बिल्टअप एरिया का अपन प्लिंथ एरिया भी बोलते हैं। ठीक है, तो बिल्टअप एरिया बराबर कारपेट एरिया प्लस थिकनेस ऑफ ऑल वॉल्स प्लस बालकनी। ठीक है, कारपेट एरिया यानी कि दीवार को छोड़ के जो एरिया रहता है उसको कारपेट एरिया बोलते हैं, आगे पढ़ेंगे अपन। प्लस थिकनेस ऑफ ऑल वॉल्स, वॉल की थिकनेस और बालकनी, इसको अपन बोलते हैं बिल्टअप एरिया। बिल्टअप एरिया इज़ आल्सो नोन एज प्लिंथ एरिया। प्लिंथ हाइट तक जो अपना एरिया रहता है उसको अपन बोलते हैं बिल्टअप एरिया और प्लिंथ एरिया। ठीक है, अब अपन पढ़ेंगे सेटबैक एरिया। ठीक है, द एम्प्टी स्पेस अराउंड द बिल्डिंग इज कॉल्ड सेटबैक एरिया। ठीक है, यानी जो खाली जगह रहती है बिल्डिंग के अराउंड में, आसपास, उसको बोलते हैं सेटबैक एरिया। ठीक है, अब अपन इसमें देखेंगे कि सेटबैक एरिया कौन सा है। अब ये तो अपनी बिल्डिंग बनी हुई है और ये अपनी प्लॉट एरिया है, तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया एम्प्टी स्पेस है जो बिल्डिंग के आसपास, उस एरिया को अपन बोलेंगे सेटबैक एरिया। ठीक है, उस एरिया को अपन बोलेंगे सेटबैक एरिया। ठीक है, अब सेटबैक एरिया का फॉर्मूला क्या है, प्लॉट एरिया माइनस बिल्टअप एरिया। ठीक है, यानी कि जो प्लॉट का एरिया माइनस बिल्टअप एरिया, प्लॉट एरिया माइनस ये बिल्टअप एरिया, तो ये वाला एरिया आ जाएगा। ठीक है, अब आता है कारपेट एरिया। तो कारपेट एरिया इज एन एरिया विच इज इंक्लोज्ड विथ इन वॉल्स। ठीक है, यानी कि वॉल के अंदर का जो एरिया है, वॉल के अंदर का एरिया जो है, कारपेट एरिया क्या होगा, कारपेट एरिया इज एन एरिया विच इज इंक्लोज्ड विथ इन वॉल्स। ठीक है, यानी कि वॉल के अंदर का एरिया जो रहेगा। अब कारपेट एरिया में क्या, ये वॉल्स नहीं आएगी, सिर्फ ये वाला एरिया आएगा, ये एरिया स्टडी रूम, बेडरूम, ये वॉल्स का एरिया माइनस हो जाएगा। वॉल्स ने जितनी भी 4 इंच की, 8 इंच की जितनी भी वॉल्स रहेगी वो माइनस हो जाएगी। तो कारपेट अपन जिसमें जिसमें कारपेट बिछा सकते हैं वो हो जाएगा अपना कारपेट एरिया। ठीक है, बिल्टअप एरिया के अंदर अंदर जो भी एरिया रहेगा ये, इसमें वॉल्स का माइनस कर देंगे तो अपना हो जाएगा कारपेट एरिया। अब कारपेट एरिया का क्या फॉर्मूला है, बिल्टअप एरिया माइनस एरिया ऑफ वॉल्स। ठीक है, अब अपना आता है सुपर बिल्टअप एरिया। ठीक है, तो सुपर बिल्टअप एरिया क्या होता है, सुपर बिल्टअप एरिया इज द बिल्टअप एरिया प्लस प्रोपोर्शनेट एरिया ऑफ कॉमन एरिया सच एस द स्विमिंग पूल्स, स्टेयरकेस, लॉबी, लिफ्ट, जो अदर एरिया आ जाता है। यानी कि सुपर बिल्टअप एरिया सेटबैक एरिया प्लस बिल्टअप एरिया प्लस 20% ऑफ कॉमन एरिया, यानी कि जैसे स्विमिंग पूल आ गया, लॉबी आ गई, ये भी अपने सुपर बिल्टअप एरिया में आ जाएगा।
ठीक है। ये अपने बिल्टअप एरिया में नहीं आएगा, ये अपने सुपर बिल्टअप एरिया में आएगा। जैसे स्विमिंग पूल बनाया, लॉबी बनाई, ठीक है, ये सब अपने सुपर बिल्टअप एरिया में आएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि प्लॉट एरिया क्या है, उसमें प्लॉट एरिया, बिल्टअप एरिया, सेटबैक एरिया और कारपेट एरिया और सुपर बिल्टअप एरिया क्या होता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।